अरे मसाला का डब्बा कहाँ है? ना ना सब्जी जो काम ठीक है ना ना काले घनी ना आगे क्या है? हल्दी? इतना ना बिजोड़ बोल बजाना के हिसाब ना। ये दी बताओ, गरम मसाला कौन है? क्या कह रहा है? गरम मसाला दो। गरम मसाला पाउडर नहीं है तो गरम मसाला उसमें नहीं ना अच्छा लगेगा सूप में। काली मिर्च चला जाता है। ये क्या है? गरम मसाला पड़ेगा? क्या बोल रहे थे? कह रहे थे ये बड़ी कंपनी में घाटा लगेगा 60 रुपए किलो प्याज है। तो तुम्हारा कंपनी में घाटा लगेगा? मेरा ही में नहीं लगेगा। आप तो कह देंगे हम तो दे दिए महीने का खर्चा, अब तुम जानो हमें ही करना पड़ेगा। इसमें नमक कितना पड़ेगा? जल्दी बोलो नहीं तो ढेर डाल देंगे। बस बस हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया, ज़्यादा हो जाएगा। ज़्यादा हो जाएगा तो पानी मिला के खाना। ढक्कन डालिए। किचन साफ करेगा। कलछुल कहाँ है? सब सामान डाला गया और कुछ बाकी है? हाँ गजन यहाँ पे नहीं डाल रहे थे। टमाटर बारीक करके नहीं डाला है, खूब बारीक बारीक कट करके टमाटर डाल दीजिए। हाँ तो इसलिए तो पूछ रहा है सब सामान डाला गया कि नहीं धनिया डाला? पत्ती डाल दीजिएगा खूब बारीक, टमाटर डाल दीजिए खूब बारीक, 2-4 गो मटर का दाना डाल दीजिए खूब बारीक। ले आओ डाल दो। मटर दूँ? नहीं, बीन्स दूँ? अब कुछ ना चाहिए। चाकू कोई कर? ये सर्दी का रामबाण इलाज हम बना रहे हैं तो झकास बनाना पड़ेगा ना कि सर्दी जो है ना भाग जाए मोहल्ला छोड़ के। गैस को बंद कर दीजिए। हाँ, और उसको ठंडा कर लीजिए। हाँ। पीस लीजिए, लिक्विड हो जाएगा। हमको लिक्विड नहीं बनाना है, वो ऐसा ही वाला बनाना है। मास्टर शेफ तुम है कि मैं हूँ? हम ना रहेंगे वो घर में। क्या जाने ये बाबू लोग घर में हम ना रहेंगे, रवे राज पटना। बस हम चूल्हा चौकी साफ कर दे। ये पत्ता भी डालना पड़ता है। करो तुम, तुम्हारा हलवा टाइट करेगा। ढक्कन कहाँ है जिसका? पनीर तो फ्राई नहीं किया रुतान, और इसमें कुछ पड़ेगा? नहीं पड़ेगा तो जाओ, तुम्हारा काम करो। गैस का फ्लेम सही आ नहीं रहा है, गैस चूल्हा साफ कराना पड़ेगा। लहसुन तो डाला ही नहीं।